नमस्कार। तो चलिए आज हम लोग जानते हैं कि हम अस्थमा से कैसे लड़ सकते हैं, हम अपने अस्थमा को कैसे ठीक कर सकते हैं। बहुत दिनों से बार बार हमें सर्दी जुकाम हो जाता है, नज़ला रहता है और कफ हमारा जमा रहता है। हमारा कफ तो ठीक ही नहीं होता है, बहुत पुराना कफ हो चुका है। और जैसे ही अब सर्दियां धीरे धीरे बढ़ने लगी हैं, ये प्रॉब्लम हमारी और ज़्यादा बढ़ने लग गई है। यानी कि जिनको भी अस्थमा की प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है, वो इतनी हायर तरीके से बढ़ने लग जाती है कि आप उनके जेब में या तो पंप पाएंगे, हमेशा इनहेल करते रहेंगे, या तो वो एक रुमाल रखे रहेंगे, या फिर उनकी जो ब्रीदिंग है वो बहुत ही परेशानी के साथ वो ले पाते हैं। उनको बहुत प्रॉब्लम होती है, वो घर से निकलना नहीं पसंद करते हैं, किसी के साथ बैठना नहीं पसंद करते हैं, हमेशा चिड़चिड़े से बने रहते हैं। क्योंकि वो जो लाइफ जी रहे हैं वो उनकी लाइफ एक तकलीफ से गुजर रही है, जिसकी वजह से वो किसी के साथ भी एक हैप्पीनेस के साथ नहीं मिल पाते हैं। उनको सच मानिए, अस्थमा के जो पेशेंट होते हैं, जिनको सर्दी जुकाम बना रहता है, जिनको नज़ला कफ पूरे टाइम रहता है, वो बहुत तकलीफ में होते हैं। इसलिए वो अपने आप को अकेले रखने लग जाते हैं। और साइनस साइनस के लोगों को भी बहुत प्रॉब्लम होती है। वो ज़्यादा एसी में अगर लेट जाते हैं या बाहर की ज़्यादा ठंडी हवा में आ जाते हैं तो भी उनको सर्दी जुकाम हो जाएगा, बुखार हो जाएगा। ऐसा लगेगा जैसे एकदम सर फट जाएगा, सभी जगह उनको एकदम लगेगा ब्लॉकेज है, कहीं भी वो रिलीफ नहीं फील कर रहे होते हैं। तो आज मैं ऐसे लोगों को ही रिलीफ देने के लिए योगा सेशन लेकर आई हूँ। आज का जो मेरा सेशन है वो सेशन ऐसे ही लोगों के लिए है जिनको अस्थमा है, सर्दी जुकाम है, साइनस है। तो आप लोग आज का सेशन बहुत ध्यान से देखिए, फॉलो कीजिए और यकीन मानिए, आपका जितना भी कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, साइनस है, अस्थमा है, वो पूरा धीरे धीरे क्योर हो जाएगा और आप एक बहुत ही स्वस्थ जीवन जी पाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें आपको कुछ तो आसन करने होंगे, और जो इसमें सबसे ज्यादा वर्क करेगा वो है प्राणायाम। देन प्राणायाम करने होंगे, और इसी के साथ साथ आपको अपनी डाइट का भी बहुत ध्यान करना पड़ेगा। आपको अपनी एक हेल्दी डाइट फॉलो करनी पड़ेगी। बस ये 3 चीजें आपने अगर लाइफ में फॉलो कर ली है तो यकीन मानिए आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। आप योग से ही अपने आप को पूरी तरीके से 100% स्वस्थ कर लेंगे। तो चलिए, सबसे पहले आपको अपनी बॉडी को प्रिपेयर करने के लिए सूक्ष्म व्यायाम करने हैं। अब आप कहेंगे सूक्ष्म व्यायाम क्या है? यानी कि अपनी बॉडी को प्राणायाम करने के लिए रेडी करना है। इसके लिए सबसे पहले हम अपनी गर्दन मूवमेंट करेंगे, लेफ्ट राइट। बहुत आराम आराम से करना है, कोई जल्दबाजी नहीं है। ये प्रक्रिया आपको 5 टाइम करनी है, यानी 5 लेफ्ट 5 राइट, देन 5 टाइम ये भी करनी है, 2 अप एंड डाउन, 3 4 5। तो ये आपका नेक हो गया। अब आपको अपने कंधों पे काम करना है, यानी कंधों का सूक्ष्म व्यायाम। तो इसको हम शोल्डर रोटेशन करेंगे 5 टाइम क्लॉकवाइज, 5 टाइम एंटी क्लॉकवाइज। पूरी तरीके से स्ट्रेच करते हुए आपको करना है, क्योंकि जब आपकी बॉडी स्ट्रेच होती है तो जो शरीर में कफ जमा हुआ है वो धीरे धीरे लूज पड़ने लगता है और आपके मल द्वार से निकलने लग जाता है। इसलिए बॉडी को स्ट्रेच करना बहुत जरूरी है, शरीर की गंदगी को बाहर निकालने के लिए और शरीर में जमे हुए कफ को बाहर निकालने के लिए। देन इसके बाद अब हमको अपने पैरों पे आना है। इस तरीके से हमें एंकल रोटेशन करनी है,
5 टाइम clockwise, 5 टाइम एंटी क्लॉकवाइज। देन इसके बाद इस तरीके से अपने घुटनों के लिए आपको ये करना है। आप जब इसको रेगुलर बेस पे करेंगे तो आपको खुद में फील होगा कि धीरे धीरे आपकी बॉडी का स्ट्रेस रिलीज हो रहा है, आपके शरीर में जो गंदगी जमी पड़ी है वो धीरे धीरे निकल रही है। तो आप अपनी लाइफ में कुछ स्ट्रेचिंग्स, साथ में प्राणायाम प्लस डाइट, 3 चीजें फॉलो कर लीजिए। यकीन मानिए आप पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएंगे। अब इसके बाद हम आते हैं प्राणायाम के पास। इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी सुखासन में बैठना है। सुखासन यानी जिस आसन में आप बहुत देर तक बिना किसी रुकावट के, बिना किसी दर्द के आराम से बैठ सकते हैं। तो या तो सुखासन में बैठ जाइए, या तो पद्मासन में बैठ जाइए, या तो अर्ध पद्मासन में बैठ जाइए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से आसन में आराम मिलता है। तो सबसे पहला प्राणायाम जो आपको करना है वो है भस्त्रिका। भस्त्रिका आपके शरीर को स्वस्थ रखने में, अस्थमा हटाने में, साइनस क्योर करने में, बंद नाक खोलने में, सर्दी जुकाम खत्म करने में बहुत हेल्पफुल है। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जो सावधानी करनी है वो जान लीजिए। आपको बहुत आराम से ब्रीथ इनहेल करनी है एंड बहुत आराम से ब्रीथ एक्सहेल करनी है। आपको इसमें प्रेशर नहीं लगाना है और जल्दी जल्दी नहीं करना है। कई लोग जो स्वस्थ होते हैं वो बहुत जल्दी जल्दी ब्रीथ लेते हैं। कैसे? ऐसे नहीं लेना है। जिनको भी अस्थमा है, सर्दी जुकाम है, साइनस है, या फिर उनको नाक बंद रहती, कफ बहुत जमा है, ऐसे लोगों को जल्दी जल्दी ब्रीथ इनहेल एंड एक्सहेल नहीं करनी है। उनको बिल्कुल आराम से करना है। कैसे करना है चलिए वो भी जान लेते हैं। बहुत आराम से हम अपनी फेफड़ों में ब्रीथ को, ऑक्सीजन को भरेंगे और बहुत आराम से इसको रिलीज कर देंगे। जब हम बहुत अच्छी तरीके से ऑक्सीजन को अपने अंदर लेते हैं और उसको फिर बाहर रिलीज करते हैं तो यकीन मानिए हमारी बॉडी का जो भी स्ट्रेस है, जमा हुआ कफ है, गंदगी है, वो सब कुछ बाहर निकलने लगता है और आपकी बंद नसें, जो कफ से नसें बंद है, वो धीरे धीरे खुलने लग जाती है। क्योंकि जब हम नॉर्मल ब्रीदिंग ले रहे होते हैं उससे हमारे फेफड़ों को पूरी तरीके से ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है। इसलिए हम प्राणायाम अपनाते हैं। प्राणायाम यानी हमारे प्राणों का आयाम, जो हमारे प्राणों को आयाम देता है, यानी सुचारू रूप से चलाता है। तो इसलिए हम प्राणायाम करते हैं और भस्त्रिका सबसे पहले हमको यही चीज में रास्ता दिखाती है। तो सबसे पहले हम भस्त्रिका करते हैं। तो इसको आपको 5 मिनट तक करनी है, यानी 5 मिनट तक आपकी बॉडी एकदम प्रिपेयर हो जाएगी। भस्त्रिका प्राणायाम करके आपकी बॉडी में ऑक्सीजन बहुत अच्छे से आ जाएगी, आपकी बॉडी हल्की होने लग जाएगी। तो 5 मिनट जब हमने भस्त्रिका कर लिया है, देन इसके बाद हम करेंगे कपालभाति। तो कपालभाति हमें क्रिया करनी है, कपालभाति प्राणायाम नहीं करनी है। प्राणायाम का मतलब होता है कि हम अपने श्वासों को रोक के रखें, नहीं। जिनको भी कफ है, अस्थमा है, सर्दी जुकाम है, नजला है, उनको अपनी ब्रीथ को रोकना नहीं है, सिंपली इनहेल एंड एक्सहेल करते रहना है। तो कपालभाति क्रिया करेंगे हम। षटकम में
कपालभाति क्रिया के रूप में आती है। तो हमें बस नॉर्मल ब्रीथ एक्सेल करना है। इसमें इनहेलिंग नहीं होती है, वो अपने आप चलती रहती है, और एक्सेलिंग आपको समझ में आती है कैसे, देखिए। अब यहां पर आपको जिस तरीके से करना है मैंने वो तरीका करके दिखाया है। जो स्वस्थ लोग होते हैं वो इसको थोड़ा स्पीड में भी करते हैं। कैसे? नो, आपको जल्दी जल्दी कपालभाति नहीं करना है, क्योंकि आपको ऑलरेडी कफ है, सर्दी जुकाम है, साइनस की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है। अगर आप जल्दी जल्दी करेंगे तो इससे आपका अस्थमा बढ़ सकता है, आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। और अगर इसी को आप बिल्कुल आराम से करेंगे, 1 सेकेंड में 1 ब्रीथ लेंगे, तो आपका अस्थमा कम होगा, ठीक होगा। तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है। तो इसमें आपको क्या करना है, 1 सेकेंड में 1 ब्रीथ, यानी शुरुआती दौर पे जब आपको बिल्कुल भी आदत नहीं करने की, तो 60 यानी 60 सेकेंड में, यानी 1 मिनट में 60 ब्रीथ, 60 सेकेंड में 60 ब्रीथ लेनी है आपको। इसको 1 मिनट शुरुआती दौर में करेंगे आप, यानी 60 टाइम। कैसे? और एक चीज जो शुरुआत में करते हैं, जो शुरू में नए होते हैं, बिल्कुल बिगनर होते हैं, वो शायद 1 मिनट पूरे लगातार नहीं कर पाते हैं, वो थक जाते हैं। तो इसके लिए उन्हें क्या करना है, पहले 30 सेकेंड 30 टाइम करेंगे, फिर 30 सेकेंड 30 टाइम करेंगे, यानी उन्होंने बीच में एक ब्रेक ले लिया। और जब आपकी ये प्रैक्टिस धीरे धीरे अच्छी हो जाएगी तो आपको 1 मिनट से 5 मिनट में आना है। तो यानी पहले आपको 30 सेकेंड करके 2 राउंड कंप्लीट करने हैं, देन इसको आपको बढ़ाना है 1 मिनट, देन 5 मिनट, देन 10 मिनट, देन 15 मिनट। आप इसको जब बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी तो 15 मिनट कीजिएगा। यकीन मानिए आपको इतना बेनिफिट मिलेगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। आपकी अंदर की जो नसें, आपकी अंदर की जितनी भी प्रॉब्लम्स है, कब से जमी हुई आपकी आंतें, आपकी नसें, तो आपको उससे रिलीफ मिलने लगेगा। आपका जितना भी साइनस यहाँ पे बिल्कुल जमा पड़ा है, प्रॉब्लम हो रही है, हेडेक, सर फट रहा है क्योंकि कफ जमा पड़ा है, आपको उससे ब्रीथ लेने में भी प्रॉब्लम हो रही है, छोड़ने में भी प्रॉब्लम हो रही है, वो सारी चीजें क्योर होने लग जाएगी। तो मैं ये अपने एक्सपीरियंस से भी बता रही हूँ, और मैंने जिनको जिनको भी ये चीजें करवाई है उनको इसका बहुत लाभ मिला है। तो आप भी इस चीज को अपनाइए और इसका पूरा पूरा लाभ लीजिए। देन इसके बाद हम बाह्य प्राणायाम करेंगे, यानी कि हम अपनी ब्रीथ लेंगे और एक्सेल करेंगे। देन यहां पर हम अपने आप को अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग रोक के रखेंगे, और जब हमको लगता है अब यहाँ पे हम नहीं रोक पा रहे हैं तो अपनी ब्रीथ इनहेल करेंगे, देन फिर एक्सेल करेंगे। इसको आपको ज्यादा नहीं, सिर्फ 1 मिनट ही करना है। और अगर ये आप नहीं कर पाते हैं तो आपको अग्निसार क्रिया करनी है। अग्निसार क्रिया भी आपके लिए बहुत उपयोगी है। देन इसके बाद हम आते हैं भ्रामरी, यानी कि भ्रामरी, भ्रमर जैसा गुंजन। ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा प्राणायाम है। यानी जिनको भी अपनी वॉइस पे, आवाज को लेकर प्रॉब्लम है, गले में प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, सर दर्द है, बहुत ही एग्जाइटी है, बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस है, अस्थमा है, इन सारी चीजों पे ये इतने अच्छे से वर्क करता है कि मैं आपको इसके लाभ अगर गिनाने बैठूं तो कम पड़ जाएगा समय। तो चलिए हम सबसे पहले भ्रामरी करते हैं। तो सबसे पहले हम सन्मुखी मुद्रा बनाते हैं। इस तरीके से अपने अंगूठे से कान की इस
बाहरी परत पे अंगूठा लगाएंगे, अंदर नहीं। बहुत से लोग कान के अंदर अंगूठा डालते हैं, ये गलत प्रैक्टिस है। आपको यहाँ पर बाहरी चीज से अंगूठा को ऐसे ढकना है। देन अपनी इस फिंगर से अपनी आईज, सेकंड नंबर की फिंगर से नोज, थर्ड नंबर की फिंगर अपर लिप्स, फोर्थ नंबर की फिंगर लोअर चिन। बस ये हो गई हमारी सन्मुखी मुद्रा। अब यहां पर हमें ब्रीथ इनहेल करनी है, यानी अपने अंदर ब्रीथ को भरना है, और इसके बाद भ्रमर जैसे गुंजन करते हुए ब्रीथ एक्सेल हो जाएगी। तो चलिए, तो ये हो गया हमारा भ्रामरी। तो भ्रामरी भी आपको कम से कम बता रही हूं मैं, 5 मिनट तो करना ही करना है। यकीन मानिए, आप जब भ्रामरी करेंगे तो इसका आपको लाभ पहले दिन ही नजर आएगा, क्योंकि नाम ही है इसका भ्रामरी। आपको ये बहुत ही आराम देगा अस्थमा में, सर्दी जुकाम में, साइनस में, कफ में, सारे स्ट्रेस लेवल में, सब कुछ एकदम रिलीज कर देगा आपके अंदर से। और एक चीज, प्राणायाम करते समय जिनको भी अस्थमा है, सर्दी जुकाम है, जिनको कफ की बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम है, बहुत पुराना नजला है, बहुत सर्दी जुकाम ठीक ही नहीं होती है, ऐसे लोगों को अगर उन्होंने 5 मिनट कोई भी प्राणायाम किया है तो उसके बाद कम से कम 1 मिनट का रेस्ट अपने आप को जरूर देनी है। लगातार प्राणायाम उन्हें बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ऐसे लोगों को ब्रीदिंग की प्रॉब्लम होती है। अगर आप उनको लगातार प्राणायाम करवाएंगे या वो लगातार प्राणायाम करेंगे तो वो थक जाएंगे और उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगेगी। तो कभी भी आप ध्यान दीजिए कि अगर आपने 15 मिनट प्राणायाम किया है, लाइन से 2 या 3 प्राणायाम किया है, तो उसके बीच में आपको 1 मिनट या 2 मिनट का रेस्ट जरूर करना है हर प्राणायाम के बीच में। अगर एक भस्त्रिका आपने 5 मिनट किया है, देन उसके बाद आपको 1 मिनट रेस्ट करना है। कपालभाति आपने 15 मिनट किया है, तो उसके बाद आपको 2 मिनट का रेस्ट खुद को देना ही देना है। सेम यही प्रोसेस आपको अपने सारे प्राणायाम में करना ही करना है। अब इसके बाद हमें 10 मिनट ओम चैंटिंग जरूर करनी है। ओम चैंटिंग से हम एकदम अपने आप को रिलैक्स फील करते हैं। हमें ऐसा फील होने लगता है जैसे हमारे अंदर कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम्स बची ही नहीं है। एकदम शरीर हल्का हो जाता है और हमारे शरीर में जितना भी कफ जमा है, जितनी नसें ब्लॉकेज है, वो सारी ओपन होने लगती है। क्योंकि जो हम ओम चैंटिंग करते हैं उससे हमारे शरीर में जो पॉजिटिव वाइब्स आती है, उससे हमारे शरीर अपने आप को क्योर करने लग जाता है। हमारा शरीर खुद पे ही खुद को ठीक करने लग जाता है। और हमें एक चीज जो सबसे बड़ी चीज है हमारे लिए, अपने दिमाग में बस एक ही बात बिठा के रखनी है, अब मैं पूरी तरीके से ठीक हो रहा हूं या ठीक हो रही हूं। अब मुझे कोई परेशानी नहीं है, मेरा शरीर खुद को ठीक कर रहा है, मैं इस दुनिया की सबसे स्वस्थ इंसान हूं, मेरा शरीर इस दुनिया का सबसे सुखी शरीर है, मेरे अंदर बहुत सारी हैप्पीनेस है जो मुझे हमेशा खुश रखती है। बस आपको ये पॉजिटिविटी खुद को बताना है
और यकीन मानिए जब ये पॉजिटिव वाइब्स आपके अंदर जाएगी तो आप खुद ब खुद ठीक होने लग जाएंगे। तो चलिए हम फटाफट से 10 मिनट ओम चैंटिंग कर लेते हैं। अब उसके लिए आपको इस तरीके से ज्ञान ध्यान मुद्रा बनाते हुए अपने घुटनों के ऊपर हाथों को रखना है, अपनी आंखों को बंद करना है, एक जगह अपने आप को, अपने ध्यान को स्थिर करना है और ओम की चैंटिंग करनी है। तो फर्स्टली हम अपनी ब्रीथ को अंदर लेंगे, देन अपनी हथेलियों को आपस में मिलाते हुए रब करना है, गरम करते हुए कप शेप में बनाकर अपनी आंखों में रखना है और हथेलियों के अंदर ही आंखों को खोलना है। अपने हाथों को पूरे शरीर में लगाना है और अपने आप को फील कराना है कि आप इस दुनिया के सबसे स्वस्थ इंसान हैं, आपका शरीर सबसे स्वस्थ और सुखी है। तो ये ओम चैंटिंग आपको 10 से 15 मिनट की जरूर करनी है। यकीन मानिए अगर आज मैंने आपको जितनी प्रैक्टिस बताई है अगर आप कर लेते हैं तो आपका जो अस्थमा है, अब जो सर्दियां धीरे धीरे बढ़ रही हैं, इससे जो आपको बार बार सर्दी जुकाम हो रहा है वो ठीक ही नहीं हो रहा है। आप बहुत चिड़चिड़े हो रहे हैं, क्योंकि अगर आपको बार बार सर्दी जुकाम रहेगा, आपको बार बार कफ रहेगा, तो आप वैसे भी कहाँ से खुश रह पाएंगे, क्योंकि आपके शरीर में तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं और आपका जो अस्थमा है, आपका साइनस है, वो सारा कुछ धीरे धीरे रिलीज होने लगेगा। यकीन मानिए आपका कफ धीरे धीरे खत्म होने लगेगा। तो ये तो हो गए आपके आसन और प्राणायाम की बातें। अब आती है आपकी डाइट की बातें। तो डाइट में सबसे पहले आपको जो ध्यान देना है, आपको शाम को 6 बजे हर हाल में अपना खाना खत्म कर लेना है, क्योंकि जब आप शाम को अपना डिनर खा लेते हैं देन इसके बाद बॉडी को रात में एक लंबा टाइम मिल जाता है फास्टिंग करने के लिए। यानी आपको रात में अगर आपने 6 बजे डिनर कर लिया है शाम को और अगली सुबह 10 बजे कुछ खाते हैं, तो इसके बीच में आपकी बॉडी को 15 से 16 घंटे फास्टिंग करने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी बॉडी अपने आप को क्योर करने लग जाती है। आपकी बॉडी में जो नसें हैं जिनमें कफ भरा पड़ा है, जन्मों से कफ चिपका पड़ा है, वो निकल नहीं पा रहा है। तो इस अवस्था में बॉडी को पचाने के लिए खाना नहीं रहता है। बॉडी को अपनी बॉडी पे काम करने के लिए एक टाइम मिल जाता है, एक लंबा गैप मिल जाता है, जिससे कि वो अपने शरीर की गंदगी को साफ करना शुरू कर देता है। क्योंकि कई बारी ऐसा होता है ना कि हमारी आदत होती है, हम दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहते हैं और हमारा शरीर उस खाए हुए को सारा दिन सिर्फ पचाता रहता है। उसके पास इतना टाइम नहीं मिल पाता है जिससे कि वो हमारे शरीर में जो जमी गंदगी है या जो भी गंदगी आ रही है उसको साफ कर पाए। वो तो सिर्फ खाना पचाने में ही लगा रह जाता है। तो सबसे पहले हमको ये ध्यान देना है कि हमारा शरीर रात को कम से कम 15 से 16 घंटे फास्ट में रहे, जिससे कि शरीर को हमारे एक लंबा समय मिल जाए उस
खाने को, उस गंदगी को बाहर निकालने में। क्योंकि जब खाना पचाता ही रहेगा शरीर तो गंदगी कब बाहर निकालेगा। तो जो हमारा शरीर 15 से 16 घंटे फास्ट कर रहा है उसमें हमारी नसों में जमी हुए कफ को, गंदगी को वो बाहर निकालने लग जाता है। और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपका शरीर अपने आप क्योर होने लगेगा, अपने आप आपका कफ ठीक होने लगेगा, सर्दी जुकाम ठीक होने लगेगी, आपका अस्थमा भी धीरे धीरे क्योर होने लगेगा, साइनस धीरे धीरे ठीक होने लगेगा, हेडेक ठीक होने लगेगा। तो ये हो गई नंबर 1 पे बातें। नंबर 2 पे जो बातें आती हैं कि आपको अब खाना क्या है, तो सबसे पहले आपको अपने खाने पे हरी सब्जियां, ताजे फल, जूस, फाइबर वाली चीजें आपको ऐड करनी है अपने खाने पे। और पैकेट की चीजें, कोई भी पैकेट की खाने की चीजें हैं वो आपको बिल्कुल भूल जाना है, अवॉइड करना है। चाहे बच्चे हो, चाहे जवान हो, चाहे बूढ़े, जिस दिन से वो अपने खाने में से पैकेट के खाने की चीजें बिल्कुल जीरो कर देंगे, हटा देंगे, यकीन मानिए उनका स्वास्थ्य डबल तरीके से काम करने लग जाएगा, उनकी जो लाइफ लाइन है वो बढ़ने लग जाएगी, उनका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहने लग जाएगा। क्योंकि ये जो पैकेज्ड फूड होते हैं ये हमारे शरीर में जहर वाला काम करते हैं। सफेद चीजें हो गई, जैसे चीनी हो गया, मैदा हो गया, रिफाइंड, जितनी भी रिफाइंड चीजें हैं हमारे शरीर के लिए वो जहर है, आप इनको भी छोड़ दीजिए। नॉन वेज तो छूना ही नहीं है। यकीन मानिए आप सिर्फ इतनी चीजें फॉलो कर लीजिए, आपका शरीर पूरी तरीके से स्वस्थ होने लगेगा, आप एक अच्छी लाइफ जी पाएंगे। और जो इंसान भी योग की शरण में आ गया है, यकीन मानिए उसको कभी किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं रह जाती है और वो एक स्वस्थ जीवन जीता है। तो अगर आप लोगों को मेरा आज का सेशन पसंद आया हो, आज की मेरी जानकारी आप लोगों के काम आई हो, आप लोगों को अच्छा लगा हो ये सब बातें जानकर, तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताइएगा। और अगर आप लोग नए हैं यहाँ पर तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन बटन दबाइएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए हेल्थ से रिलेटेड जो भी जानकारी लेकर आऊं, जो भी आसन प्राणायाम जो भी लेकर आऊं वो आप तक सही समय में पहुंच जाए। तो चलिए आज का सेशन हम यहीं पे खत्म करते हैं। आपको किसी एक स्पेशल चीज पे, किसी स्पेशल इश्यूज पे कोई भी योगा चाहिए आपको, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आप लोगों की हेल्प कर पाऊं। तो मिलते हैं आपके साथ एक हेल्दी से सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।